भाईचारा स्ट्रॉन्ग कर रखा है आपने हर जगह। भाईचारा जी कहने को तो सब कह देते हैं, भाईचारे में क्या क्या लगता है किसी को क्या पता। घर के लाखों रुपए लग गए, दुनिया के माँ बाप की बुराई लग गई, जिनसे लड़ाइयाँ हुई उनके माँ बाप की बददुआएं लग गई, कोर्टों में इतने पैसे लग गए और पता नहीं क्या क्या भुगत लिया जिंदगी में। कहाँ कहाँ सोना पड़ गया, कहाँ कहाँ रोना पड़ गया, कोई थोड़ी ना जानता है। लोगों ने तो बस हवाबाजी देख ली इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे। भाईचारा होता है, भाईचारा होता है, अरे शब्दों से नहीं होता, निभाना भी पड़ता है। बहुत कुछ गिर जाता है, पता नहीं चलता। घर में रोटी भी नहीं होती एक दिन, तब भी कोई घर आ जाए तो अपने हिस्से की रोटी भी खिलानी पड़ जाती है। ऐसे ही थोड़ी नहीं लिखते हैं भाईचारे कहानियां सुनाने को। जिंदगी चो ना दिन दे जान यार।